ਅਮਰੀਕ ਦਾ ਵਿਆਹ ਪ੍ਰਦੀਪ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਮਰੀਕ ਦੇ ਡੈਡੀ ਦੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਣ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਡੈਡੀ ਨੇ ਵਿਆਹ ਜਲਦੀ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ। ਵਿਆਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪੇਪਰ ਭੇਜਣੇ ਸਨ ਇੰਗਲੈਂਡ ਆਉਣ ਦੇ। ਮਨਜੀਤ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਾ ਕੇ ਤਿਆਰ ਸੀ ਜਾਣ ਨੂੰ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਾ ਲੱਗਾ। ਵੀਜ਼ਾ ਸਿਰਫ ਗੁਰਜੀਤ ਦੇ ਬੇਬੇ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਿਆ। ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਚਲੇ ਗਏ। ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਨਿੰਮੋ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨਾ ਗੁੱਸਾ ਤੇਰੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਵੇਲੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਜਦੋਂ ਨਿੰਮੋ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਨਿੰਮੋ ਨੇ ਉਹਦਾ ਸਿਰਹਾਣਾ ਤੇ ਚਾਦਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਰੇ ਮਾਰੀ ਕਿ ਚੱਲ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸੌ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਉੱਠ ਕੇ ਦੂਜੇ ਮੰਜੇ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਮੋ ਤੇ ਨਿਗ੍ਹਾ ਰੱਖ ਸਕੇ। ਉਸ ਨੂੰ ਡਰ ਸੀ ਕਿ ਨਿੰਮੋ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕਦਮ ਨਾ ਚੁੱਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਬਥੇਰਾ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ, ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿੱਦ ਤੇ ਅੜੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਸੁਰਿੰਦਰ ਆਪਣੇ ਦਫ਼ਤਰ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਆਉਣਾ। ਜਾ ਕੇ ਮਗਰੋਂ ਨਿੰਮੋ ਨੀਲਮ ਦੇ ਘਰ ਚਲੇ ਗਈ। ਨੀਲਮ ਸੱਜ ਧੱਜ ਕੇ ਕਿਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀ। ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਆਈ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਕਿ ਨਿੰਮੋ ਤੂੰ ਕੀ ਹਾਲਤ ਬਣਾਈ ਆਪਣੀ। ਨਿੰਮੋ, ਇਹੋ ਨੀਲਮ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਈ ਆ ਮੇਰੀ ਇਹੋ ਹਾਲਤ। ਤੂੰ ਹੀ ਆਖਦੀ ਸੀ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹੋ ਦੇਖ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਮੇਰੀ ਕੋਖ ਵਿੱਚ, ਹੁਣ ਦੱਸ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ। ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਨੀਲਮ, ਬਸ ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਹੀ ਗੱਲ ਆ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ, ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਜਾ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਨਰਸ ਆ ਮੇਰੀ ਦੋਸਤ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਨਿੰਮੋ, ਸੱਚੀ ਉਹ ਦਵਾਈ ਦੇ ਦੇਵੇਗੀ? ਨੀਲਮ, ਮੈਂ ਆਪ ਕਈ ਵਾਰ ਲਈ ਆ ਦਵਾਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ। ਨਿੰਮੋ ਨੀਲਮ ਨਾਲ ਪੁਸ਼ਪਾ ਨਰਸ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਨੀਲਮ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਹੀ ਦਵਾਈ ਲੈ ਲੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਪੁਸ਼ਪਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਿਲ ਪਈ। ਉਹ ਕਾਹਲੀ ਵਿੱਚ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ ਹਾਂ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਣ ਤੋਂ। ਨੀਲਮ, ਪੁਸ਼ਪਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਆਏ ਸੀ, ਇਹੋ ਮੇਰੀ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇਣੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਪੁਸ਼ਪਾ, ਉਹ ਤੇ ਠੀਕ ਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆ ਜਾਇਓ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਡਿਊਟੀ 'ਤੇ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਨਿੰਮੋ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕਾਹਲੀ ਆ, ਇਹੋ ਕੰਮ ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਠੀਕ ਆ। ਪੁਸ਼ਪਾ, ਅੱਜ ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਝਿੜਕਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਜੇਕਰ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚੀ। ਪੁਸ਼ਪਾ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਉੱਥੋਂ ਚਲੇ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਆ ਜਾਇਓ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲਈ ਸੀ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਨਿੰਮੋ ਨੀਲਮ ਕੋਲ ਜਾਣ ਲੱਗੀ ਤੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਨਿੰਮੋ। ਨਿੰਮੋ, ਇੱਕ ਤੇ ਹਰ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਨੀਲਮ ਨਾਲ। ਸੁਰਿੰਦਰ, ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਵਿਹਲਾ ਹੀ ਹਾਂ। ਨਿੰਮੋ, ਮੈਂ ਵਧੀਆ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾਣਾ। ਸੁਰਿੰਦਰ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਚੱਲਦਾ ਨਾਲ ਤੇਰੇ। ਨਿੰਮੋ, ਮੈਂ ਨੀਲਮ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਡਾਕਟਰ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਆ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਸੁਰਿੰਦਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਨੀਲਮ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਉਹ ਚੰਗੀ ਔਰਤ ਨਹੀਂ ਆ, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਗਲਤ ਸਲਾਹ ਹੀ ਦੇਣੀ ਆ। ਨਿੰਮੋ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਕੁਝ ਗਲਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਨਿੰਮੋ, ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਇਹੋ ਬੱਚਾ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਆਖਦਾ, ਨਿੰਮੋ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਵਾਂ ਸਕੂਟਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਦੂੰ ਤੇ ਜੋ ਤੂੰ ਕਹੇਂਗੀ ਉਹੀ ਕਰੂੰ, ਬਸ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਲੈਣ ਦੇ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਭਰ ਲਈਆਂ ਤੇ ਨਿੰਮੋ ਆਖਦੀ, ਚੱਲ ਠੀਕ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਏਜੰਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਪੈਸੇ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਦੇਣੇ ਆ। ਸੁਰਿੰਦਰ, ਨਿੰਮੋ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਠੀਕ ਆ, ਮੇਰੀ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਨੌਕਰੀ ਆ, ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਨਿੰਮੋ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਜਾਊਂਗੀ ਕਨੇਡਾ, ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਪਾਲੀ ਜਾਈ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਹੁਣ ਹਾਂ ਆਖ ਦਿੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਆ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਇਹਦਾ ਪਿਆਰ ਪੈ ਜਾਣਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ,
कोई मां नहीं अपने बच्चे नूं छड्ड के जांदी। फिर सुरिंदर आखदा ठीक आ निम्मो, पर पहला बच्चा हो जाए बाकी गल्लां बाद विच। सुरिंदर सोचदा कि निम्मो नूं जेकर थोड़ी देर इहदे पेके छड्ड आवां ते ठीक रहेगा। इत्थे नीलम वर्गियां ने इहनूं उल्टा ही सिखाउणा कुझ। सुरिंदर निम्मो नूं आखदा चल तेरे पिंड चलदे आं निम्मो। निम्मो मैं नहीं जांदी उत्थे, एवें जैला वाधू बोलदा। सुरिंदर मेरे पिंड चलदे आ फिर। निम्मो उत्थे मैं की करा जा के, तुसी आप किथे जाना जाओ, मैं इत्थे ही रहूंगी। पर सुरिंदर बच्चा होण वाली गल निम्मो दे पेकियां नूं दसना चाहुंदा सी तां जो निम्मो नूं थोड़ा झाका जिहा होवे किसे तो कोई गलत कदम चुकन तो पहला। निम्मो ने सुरिंदर कोलों नवा स्कूटर ते लै लिया ही सी। निम्मो स्कूटर ते इधर उधर जांदी ते सुरिंदर नूं फिकर जिहा ही रहिंदा कि किते डिग ही ना जावे। हुणे नवें स्कूटर दे चा नूं निम्मो अपने पेके चले गई, पर कल्ली ही। सुरिंदर नूं आखदी कि तू जेकर आउणा ते अपने स्कूटर ते आ जावी, मैं ते आप जाऊंगी, पिंड विच लोकां नूं वी पता लगे निम्मो नूं स्कूटर चलाउणा हुंदा। सुरिंदर नूं बच्चे दी फिकर होण करके ओह वी पिछे ही चला गया। पहला तो सारे दोनों नूं इकल्ले इकल्ले स्कूटर ते आउंदे देख हैरान हो गए। जैला सुरिंदर नूं आखदा कि इहनूं इहो स्कूटर की करन नूं लैके दित्ता, तुहाडे कोल इक स्कूटर ते हैगा ही सी। सुरिंदर ने आउण वाले बच्चे बारे जैले नाल गल कीती ते सारी गल दसी कि इहो बच्चा नहीं रखना चाहुंदी सी, इस लई मैं इहदी हर गल मन्नण नूं तैयार हो गया। निम्मो दा बापू भी उत्थे ही सी। ओहो सुरिंदर दी गल सुन आखदा इहो निम्मो पता नहीं क्यों इन्नी बेअकल आ, मेरे बाकी दोनों न्याणे जैला ते गिंदो अकल वाले आ, इहो निम्मो पता नहीं किहदे ते चले गई। सुरिंदर बापू जी जिवें संतरे ते बूटे नूं सारा फल इक्को जिहा नहीं लगदा है, ਗੁਰੇਡ ਦਾ ਸੰਤਰਾ ਵੀ ਉਹੀ ਬੂਟੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਡੀ ਗ੍ਰੇਡ ਦਾ ਵੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਦਾ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਆਪਣੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹੋ ਫਿਕਰ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਨਿੰਮੋ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕਦਮ ਨਾ ਚੁੱਕ ਲਵੇ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਨਿੰਮੋ ਕੋਲ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਨਿੰਮੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਝੱਲਦੀ, ਨਾ ਹੀ ਪਿੰਡ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੰਮ 'ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਨਿੰਮੋ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਅਤੇ ਨੀਲਮ ਮਿਲ ਪਈ। ਨੀਲਮ ਨਿੰਮੋ ਤੂੰ ਚੰਗੀ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨਰਸ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜਾਣ ਨੂੰ ਬੜੀ ਕਾਹਲੀ ਸੀ ਤੂੰ। ਨਿੰਮੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਬਦਲੇ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਟਰ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੇਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸਾਰਾ ਖਰਚ ਚੁੱਕੇ। ਨੀਲਮ ਤੂੰ ਵੀ ਝੱਲੀ ਹੀ ਆ, ਨਿਆਣਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਵਸ ਨਿਆਣਾ ਸਾਂਭਣ ਜੋਗੀ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਊਂਗੀ ਤੂੰ, ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਹੋਣਾ ਬਾਹਰ। ਫਿਰ ਨਿੰਮੋ ਸੁਰਿੰਦਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਮਿੰਤਾ ਜਿਹੀਆਂ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਸਿਰਫ ਨਿਆਣਾ ਪੈਦਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਸਾਂਭ ਆਪੇ ਹੀ ਲਵੇ ਉਹ। ਨੀਲਮ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਕੰਮ ਬਣਾਉਣਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੀ ਫਿਰ। ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਆ ਮੇਰਾ ਏਜੰਟ, ਕਈ ਜਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਚੜ੍ਹਾਇਆ ਉਹਨੇ। ਨਿੰਮੋ ਸੱਚੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪੈਸਾ ਲੱਗੂ? ਨੀਲਮ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੱਗਣਾ, ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਰ ਰੱਖੂੰਗੀ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਕਰ, ਤੇਰੇ ਪੇਪਰ ਵੀ ਹਨ। ਉਹਨੇ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਆ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਨਿੰਮੋ ਦੇ ਪੇਪਰ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਬੱਚਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲਈ ਅਤੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਨੂੰ ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਸਿਹਤ ਖਰਾਬ ਜਿਹੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਉਹਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਹਸਪਤਾਲ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਨਿੰਮੋ ਨੇ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਸੀ, ਪਰ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੋਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੱਚੇ ਨਾਲ। ਘਰੇ ਆ ਕੇ ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਨਿੰਮੋ ਦੇ ਨਾਲ ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਨਿੰਮੋ ਆਖਦੀ ਬੇਬੇ ਚੁੱਕ ਕੁੜੀ ਇੱਥੋਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਲਾਉਣੀ। ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਮਾਂ ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰੱਖਿਓ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਨਿੰਮੋ ਕਹੀ ਜਾਵੇ ਡਾਕਟਰ ਜੋ ਕਹਿੰਦੀ ਆ, ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਜੇਕਰ ਮੇਰੇ ਥੱਲੇ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੁਹਾਈ ਪਾਉਣੀ ਆ। ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਮਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਜਾਊਗੀ ਥੱਲੇ, ਭਲਾ ਉਹ ਤੇ ਮੱਝ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕੱਟੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਪਈ ਆ, ਤੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਇਨਸਾਨ ਆ। 9 ਮਹੀਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰੱਖ ਕੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲਗਾਓ ਨਹੀਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਬਣੀ ਆ ਤੂੰ ਨਿੰਮੋ।
निमो की माँ थोड़े दिन उत्थे रही ते ओ ते सुरिंदर ही कुड़ी की देखभाल करदे, कुड़ी नू ओपरा दुध ही पिलाउंदे। सुरिंदर निमो नू आखदा कि निमो मैं इहदा नाम सोचिया सी सुख नूर ते छोटा नाम नूर तेनू किवें लगा, जेकर तू कोई होर नाम सोचिया है ते दस दे मैनू। निमो जो मर्जी रखो तुहाडी धी आ। सुरिंदर निमो तू इदा क्यों करदी आ, एक बार तू अपनी धी नू प्यार नाल अपनियां बाहां विच ते लै। निमो हुण बहुत दिन हो गए आ, तेनू अपना वादा याद आ ना पैसे लगाउण वाला। निमो दी माँ किहड़े पैसियां दी गल करदी आ इहो? सुरिंदर कुछ नहीं बेबे, निमो मैं दसदी आ इहने वादा कीता सी कि मैं इहनू इहदा बच्चा जम के दे देवां ते इह मेरे ते बाहर जाण लई पैसे लगाएगा। निमो दी माँ नी मर जानीए तेनू जम्मन दे, मैं तेरे बापू कोल किन्ने पैसे लए भला, हाय मैं इहनू बेअकल नू क्यों जम बैठी। निमो दी माँ रोण लग पई ते सुरिंदर आखदा बेबे चुप कर जाओ। बेबे आखदी सुरिंदर कोई पैसा ना देवी इहनू, तू अपनी धी बारे सोच, लखां रुपए इहने खराब कर देने तेरे, किसी ने नी इहनू लै के जाना बाहर बूर। निमो बेबे नू आ कुड़ी चुक ते चल अपने घर नू। सुरिंदर नूर नू बेबे क्यों लैके जाएगी, इत्थे ही रहेगी मेरी धी। निमो फिर तू दफ्तर दा काम छड्ड के इहनू ही देखी, मैं ते नहीं सांभदी इहनू। सुरिंदर दे रिश्तेदार नूर नू देखण आए, पर निमो दा भैड़ा सुभा देख सब हैरान हुंदे। निमो दी बेबे बहुत शर्मिंदी हुंदी सब रिश्तेदारां सामने कि ओह आखदे हुणे की धी ते इहदी ही आ। सुरिंदर दियां छुट्टियां खत्म हो गईयां सन ते ओह बेबे दे नाल नूर नू पिंड छड्ड आया। सुरिंदर नूर नू पिंड नहीं सी छड्डना चाहुंदा, पर करदा भी की, उहने काम ते भी जाणा हुंदा सी। ओह पंज दिनां बाद पिंड नूर नू मिलन जांदा सी। निमो ने बीए कर लई सी, हुण सुरिंदर चाहुंदा सी कि इहनू किसे नौकरी ते लगा देवां ਤਾਂ ਜੋ ਇਹਦੇ ਵਿਹਲੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਖਿਆਲ ਆਉਣ ਤੋਂ ਹਟ ਜਾਣ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਿੰਮੋ ਤੂੰ ਘਰ ਵਿਹਲੀ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਟਾਈਪਿੰਗ ਹੀ ਸਿੱਖ ਲਾ, ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਗਈ ਆ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਨਿੰਮੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਨੌਕਰੀ ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਸੋਚਦੀ ਕਿ ਚਲੋ ਬਹਾਨੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਆਇਆ ਕਰੂੰ ਸਕੂਟਰ 'ਤੇ। ਉਹਨੇ ਟਾਈਪਿੰਗ ਸਿੱਖਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਨੀਲਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਮੁਕੇਸ਼ ਨਾਲ ਸਕੀਮ ਬਣਾਈ ਕਿ ਨਿੰਮੋ 'ਤੇ ਬੇਵਕੂਫ ਜਿਹੀ ਆ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣ ਦਾ ਆਖ ਕੇ ਮੋਟਾ ਪੈਸਾ ਠੱਗ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਨੀਲਮ ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਇੱਕ ਏਜੰਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਆ, ਉਹ ਆਖਦਾ ਕਿ 10 ਲੱਖ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਨਿੰਮੋ, ਪੈਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕੁਝ। ਨੀਲਮ ਇਹੋ ਤੇ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਕਰਕੇ, ਜੇਕਰ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਈ। ਨਿੰਮੋ ਚੱਲ ਮੈਂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਪ੍ਰਬੰਧ। ਨਿੰਮੋ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਉਹ ਵੀ 10 ਲੱਖ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਵਾਂ, ਜੇਕਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਘਰ ਨਾ ਬਣਾ ਲਵਾਂ, ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਕਿਉਂ ਰਹਾਂ ਮੈਂ। ਨਿੰਮੋ ਜਿੱਥੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲਿਆ, ਚਾਹੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਚ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਆਖਦਾ ਨਿੰਮੋ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਗੱਲ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾ ਕਰੀ, ਵੈਸੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਤਾਂ ਖਾਣ ਜੋਗੇ ਦਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਸੀਂ। ਨਿੰਮੋ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਕੀਮ ਸੁੱਝੀ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੇਕਿਆਂ ਵਾਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚੋਂ ਹਿੱਸਾ ਮੰਗ ਲਵਾਂ। ਨੀਲਮ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਵੱਧ ਪਤਾ। ਨਿੰਮੋ ਨੀਲਮ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੇਕਿਆਂ 'ਤੇ ਚਲੇ ਗਈ ਜੈਲਾ। ਨਿੰਮੋ ਫਿਰ ਆ ਹੀ ਗਈ ਯਾਦ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੀ, ਨਿੰਮੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਬਣਦਾ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਆਈ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦਿਓ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬਣਦੇ ਪੈਸੇ ਦਿਓ। ਜੈਲਾ ਆਪਣੇ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦਾ, ਬਾਪੂ ਇਹਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਇਹਦੇ ਹਿੱਸੇ ਆਉਂਦੀ ਜ਼ਮੀਨ, ਮੁੜ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਦਲੀਜ 'ਤੇ ਜੇਕਰ ਪੈਰ ਵੀ ਪਾਇਆ ਤਾਂ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀਂ। ਨਿੰਮੋ ਦੀ ਮਾਂ ਚੰਨੋ, ਨੀ ਭੈਣਾਂ ਅਤੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਸੁੱਖ ਮੰਗਦੀਆਂ, ਤੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਆਂ, ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਲਈ ਫਿਰਦੀ ਆਂ ਇਹਦੇ ਜੁੰਡੇ ਪੱਟਣ ਵਾਲੇ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ। ਜੈਲੇ ਦਾ ਬਾਪੂ ਆਖਦਾ ਜਦ ਆਪਣਾ ਹੀ ਸਿੱਕਾ ਖੋਟਾ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ, ਨਿਕਲ ਜਾ ਇੱਥੋਂ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਬੇਦਖਲ ਕਰਦਾ, ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ, ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ। ਇੰਨਾ ਆਖ ਕਿਸ਼ਨ ਸਿੰਘ
अपने दिल ते हाथ रखदा थले डिग पिया। सब घबरा गए। जैला दौड़ के डाक्टर नू बुला लिया। निम्मो दी मां ने निम्मो नू कहा तेरे अगे हाथ जोड़ दी चले जा इत्थों। निम्मो ने नूर नू चुकिया ते कहा मैं नहीं छड़ दी अपनी कुड़ी नू इत्थे। नूर नू लैके नीलम नाल शहर चले गई। डाक्टर ने किशन सिंह दा ब्लड प्रैशर चैक किया ते बहुत ही वध सी। उन्हें किशन सिंह दे मूँह विच गोली पाई ते आराम करन नू कहा ते कहा कि एहो किसे परेशानी विच लगदे आ मैनू। जैला हाँ जी परेशान ते हन एहो। किशन सिंह वार वार आखी जा रहा सी कि इहदी हिम्मत किद्दां होई मेरी जमीन दा हिस्सा मंगण दी। जैले अज ही शहर जाके इनू बेदखल करदा। जैला बापू कल नू चलदे आ, अज तुहाडी सेहत भी ठीक नहीं है। निम्मो नूर नू शहर लैके चले गई ते सुरिंदर नू आखन लगी मेरा मेरे पेकियां नाल कोई रिश्ता नहीं आ। हुण ते इहो कुड़ी तू अपने भरा भाभी कोल छड्ड आ जाके ओह सांभण इनू जिहड़े मुफ्त दा तेरा हिस्सा खाई जांदे ते उपरों तनखाह भी तू उहनां नू ही देई जांदा। सुरिंदर ओ ते सब सांभ लैणगे पर इन्ने ओपरा करना उत्थे जाके कदे उन्हां नू मिली नहीं आ। निम्मो एक दो दिन रहूगी ओपरा आपे ठीक हो जाऊगी। सुरिंदर दो दिनां लई नूर नू लैके पिंड गया। निम्मो नाल ना गई ते सुरिंदर नूर नू बस विच ही लैके गया। दो दिन उत्थे रहा ते नूर नू अपनी भाभी कोल छड्ड आया। निम्मो ने टाइपिंग ते सिख लई सी ते साल बाद उन्हूं एक सरकारी दफ्तर विच कलर्क दी नौकरी मिल गई। सुरिंदर खुश सी कि हुण इहो टिक जाएगी इत्थे ते बाहर जाण दीआं गल्लां भुल जाएगी। निम्मो ने अपनी नौकरी ते जाणा शुरू कर दिता। थोड़े दिनां विच ही सब निम्मो नूं दे सुभाअ बारे पता चल गया। उत्थे वी निम्मो दी किसे नाल नहीं सी बणदी। सिर्फ एक अमन ही सी जिहड़ा निम्मो दे अगे पिछे घूमदा रहिंदा सी। अमन देखण नूं बहुत सोहणा सुनखा सी ते पूरी टौर नाल वी रहिंदा सी। अमन दा बाप सरकारी नौकरी करदा सी पर उन्हां दी किसे हादसे विच मौत हो जाण करके नौकरी अमन नूं मिल गई। अमन घट पढ़िया लिखिया होण करके उन्हूं सेवादार दी नौकरी ही मिली सी पर ओह कोई काम नहीं सी करदा सेवादार वाले। उन्हूं सिर्फ अपनी तनखाह नाल ही मतलब सी। उहदे खर्च दे सामने तनखाह बहुत घट पैंदी। काफ़ी लोकां कोलों पैसे भी फड़े होए सन। महंगे महंगे नशियां दा शौकीन भी सी अमन। कहिंदे ने एक बार माड़ियां आदतां लग जाण ते मुड़ उहनां विच्चों निकलना बहुत ही मुश्किल हुंदा। इसे तरह ही निम्मो नूं अपने भैड़े सुभाअ दे नाल नाल एक होर माड़ी आदत सी कि उह सुनक्खी सूरत वालियां ते झट डोल जांदी सी। अमन ने निम्मो वल दोस्ती दा हथ वधाया ते निम्मो ने झट हाँ कर दित्ती। थोड़े दिनां विच ही निम्मो ते अमन दोस्ती नूं भुल आशकी विच अगे वध गए। अमन हुण निम्मो कोलों भी पैसे कढ़वा लैंदा सी। निम्मो ते अमन दे रिश्ते नूं लै के हुण हर कोई गल्लां करन लग पिया। हौली हौली गल सुरिंदर तक भी पहुँच गई सी पर हुण ते निम्मो सुरिंदर नूं कुछ भी नहीं सी समझदी। जदों सुरिंदर घर ना हुंदा ते ओह अमन नूं अपने नाल घर लै आउंदी। निम्मो अमन नूं आखदी कि तूं मेरे नाल विआह करवा लै मैं अपने घर वाले नूं तलाक दे दिंदी हाँ। पर अमन दिलों दिली सोच रहा सी कि मैं एक न्याणी दी माँ क्यों व्याहवां। मैं ते कुआरी कुड़ी नाल ही विआह करवाउणा। अमन ते सिर्फ निम्मो कोलों पैसे ही कढ़वाउणा चाहुंदा सी अपने नशे पत्ते वास्ते। अमन ने निम्मो नूं हर वार आख देना कि विआह बारे अजे थोड़ा रुक के सोचदे आं। कई साल निकल गए। इस तरह ही निम्मो ते अमन दे संबंध उवें ही रहे। अमन दा विआह भी ना होया किधरे। जदों कोई भी रिश्ता आउंदा ते कुड़ी वाले दफ्तर विच्चों पता करदे ते इहो ही सुणन नूं मिलदा कि उहने ते जनानी रखी होई आ। तुसी ना ही अपनी धी दी जिंदगी खराब करियो। सब तो वध दुखी ते सुरिंदर सी जिहड़ा विआया होया भी कल्ला ही सी। निम्मो ते कदे भी उहनूं सिद्धे मूँह नहीं सी बुलाउंदी। नूर हुण वड्डी हो गई सी। बारहवीं ते उहने पिंड दे स्कूल तों ही कर लई सी। अगे कॉलेज विच पढ़न लई सुरिंदर ने उन्हूं शहर लै आंदा।
पहला सुरिंदर नूर नू शहर इसलिए भी नहीं सी लिया आया कि वह नहीं सी चाहता कि नूर नू अपनी माँ के गलत कम्मां बारे पता चले। नूर उच्ची लंबी ते बहुत ही सोहनी सी ते पढ़न विच भी बहुत होशियार सी। सुभा उहदा सुरिंदर वांग बहुत चंगा सी। नूर नू सुरिंदर ने कॉलेज दाखिल करवा दिता। निम्मो एक दिन ब्यूटी पार्लर गई हुई सी ते दो औरतां आपस विच गल्लां कर रही सन। एक आखदी मेरा फुफड़ कनेडा तो आया कहिंदा मैं व्याह करवाउणा। भूआ साडी मुक्की नू अजे साल होया इहनू बुढ़े बारे शर्म नहीं बई पोते पोतियां वाला तू हैगा। मुंडे ते उहदे व्याह दे खिलाफ आ पर अगला कहिंदा मैं नहीं मानदा इहनां नू। इधर बथेरी वड्डी कोठी आ उहदी शहर विच। निम्मो सब सुणदी रही। निम्मो ने अपनियां अखां तो खीरे चुके ते उह औरत नू पुछण लगी जिन्हां ने व्याह करवाउणा उन्हां लई एक रिश्ता मेरे कोल। ओह औरत आखदी ना असी नहीं इस काम विच पैणा। निम्मो चलो तुसी इदां करो ओह आदमी दा नंबर हैगा ते दे दिओ मैं आप ही गल कर लवांगी। ओह औरतां ने नंबर दे दिता निम्मो नू। निम्मो नू हुण अमन नू मिलन दी काली सी कि उहदे नाल सलाह करदी आ। निम्मो ने पार्लर वाली नू कहा मेरा मूँह साफ कर दे मैनू बहुत जरूरी काम आ। निम्मो ने अमन नू फोन किया कि मैनू मिलन लई हुणे ही आ बहुत जरूरी गल करनी आ। अमन अपने दोस्तां नाल बैठा सी। उहदा दोस्त आखदा बई अमन तेरियां ते मौजां तैनू ते समझो सोने दा आंडा देण वाली मुर्गी टकरी होई आ बथेरा पैसा खाधा तू उहदा। अमन मैं हुण चलदा हो सकदा मेरे फायदे दी गल ही निकले कोई। निम्मो अमन नू सारी गल दसदी कि एक आदमी आ है ते बुढ़ा ही पर प्रॉपर्टी बथेरी आ उहदी कनेडा तो आया कोई रिश्ता लभदा व्याह लई। अमन देखदी की आ निम्मो करवा लै व्याह उहदे नाल ते लै चल मैनू भी कनेडा। निम्मो तैनू किवें लै जाऊं मैं। अमन उत्थे जा के उहनू छड्ड देई ते मेरे नाल व्याह करवा लवीं जे किते मर मुक गया ते फिर उहदा पैसा तेरा ही हो जाणा फिर ते होर भी फायदा। निम्मो चल फिर कर लै गल तू। निम्मो हसदी होई आखदी मैं अपने व्याह दी गल करदी चंगी नहीं लगदी पर इहो सुरिंदर वाला पंगा अजे तलाक भी करना पऊगा उहदे नाल। अमन उहदा ते तू एवें फाहा जिहा पाया गल तलाक करके परे कर उहनू। निम्मो चल मैं तैयार कराउंदी आ कागज तलाक दे तू ओह आदमी नू फोन कर। अमन फोन करदा ते ओह आदमी निम्मो नू मिलन लई तैयार हो जांदा। निम्मो घर जा के सुरिंदर नू आखदी कि मैं तेरे कोलों तलाक चाहुंदी हाँ मैं किसे होर नाल व्याह कराउणा कनेडा वाले आदमी नाल। सुरिंदर निम्मो अपनी नूर लई जदों कोई रिश्ता देखना ते उदों अगलियां इहो आखणा कि कुड़ी दी मां ने होर व्याह करवा लिया ਉਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਲਾਲਚ ਨੂੰ। ਨਿੰਮੋ ਤੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੇ ਇਹੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਕੌਣ ਸੀ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਮੁੱਲ ਲਿਆਇਆ ਸੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਸ ਚੁੱਪ ਕਰ ਨਿੰਮੋ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋਵੇਗੀ ਪਰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਇਹੋ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦਿਲੋਂ ਨਿਭਾਇਆ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ। ਨੂਰ ਪਿੱਛੇ ਖੜੀ ਸਭ ਸੁਣ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹ ਆਖਦੀ ਡੈਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਹੀ ਤਲਾਕ ਦੇ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪਤੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਰੋਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਖਿਲਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਦੇ ਚਾਹ ਦਾ ਘੁੱਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਪਿਲਾਇਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਘਟੀਆ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਘੁੰਮਣਾ ਫਿਰਨਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਡੈਡੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਤਲਾਕ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਲਾਕ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਤਲਾਕ ਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਨਿੰਮੋ ਨੂਰ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੱਲਦੀ ਆ ਸੁਰਿੰਦਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਤਾਂ ਘੱਟ ਹੀ ਆ ਨਿੰਮੋ। ਨਿੰਮੋ ਮੂੰਹ ਵੱਟ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਈ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਮਨ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਪਰ ਅਮਨ ਦਾ ਫੋਨ ਬੰਦ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਨਿੰਮੋ ਦਫ਼ਤਰ ਗਈ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅਮਨ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਫੋਨ ਅੱਜ ਵੀ ਬੰਦ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਨਿੰਮੋ ਸੋਚਦੀ ਕਿ ਉਸ ਆਦਮੀ ਨਾਲ ਆਪ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਆ ਹੋਰ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜਨਾਨੀ ਨਾਲ ਹੀ ਵਿਆਹ ਕਰ ਲਵੇ ਉਹ। ਨਿੰਮੋ ਨੇ ਉਸ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਫੋਨ ਲਗਾਇਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ। ਉਹ ਆਦਮੀ ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਹਰਜੀਤ
दसिया ते निम्मो नूं मिलन लई अपनी कोठी दा पता दसिया। निम्मो उत्थे गई ते हरजीत दी कोठी देख हक्की बक्की रह गई। दिल विच सोचन लगी कि निम्मो जेकर हरजीत नूं तूं पसंद आ जावें ते फिर ते इहो कोठी तेरी होई समझ। किथे इहो इन्ना वड्डा महल ते किथे उहो टुट्टा जिहा किराए दा मकान। हरजीत उम्र विच निम्मो नालों काफ़ी वड्डा सी। दोनों ने एक दूजे नूं रिश्ते लई हाँ कर दित्ती ते विआह दा दिन भी आप ही पक्का कर लिया। हरजीत ने कहा कि विआह ते असीं हुण करा ही लैणा, तुसीं इत्थे ही रुक जाओ हुण। निम्मो आखदी मैं इदां करदी हाँ, कल नूं अपना सारा समान लै के आ जांदी हाँ, पक्की ही तुहाडे कोल रहण। निम्मो ने नीलम नूं इहो गल दसी ते कहा कि मेरे विआह विच जरूर आउणा ते अपने सारे दोस्तां नूं वी बुला लई। निम्मो अमन नूं बहुत वार फोन लगा चुकी सी पर उहदा फोन हमेशा बंद ही आ रहा सी। निम्मो दो दिन दी छुट्टी तों बाद दफ्तर गई ते पता लगा कि अमन दी बदली इत्थों किते होर हो गई है। निम्मो हैरान सी कि इहो की हो रहा है। अमन नूं अपने बाप दी जगह नौकरी मिली सी पर उहने इन्ने सालां विच कदे वी घर एक पैसा नहीं दित्ता सी अपनी तनखाह दा, सगों अपनी मां दी पेंशन दे पैसे वी मां कोलों लै जांदा सी। बाप दे बाकी मिले पैसिआं नाल ते उहदी मां ने दो धीआं दे विआह कर दित्ते सन। हुण अमन दी मां बहुत परेशान सी। अमन किन्ने किन्ने दिन घर नहीं सी वड़दा ते निम्मो नाल उहदे संबंधां दा अमन दी मां नूं वी पता सी। अमन दी मां ने अपने भरावां नाल गल कीती कि अमन दिनों दिनी ज़्यादा ही विगड़ी जा रहा, तुसी कुछ करो। अमन दे दो मामे चंगे रोबदार बंदे सन, ओहो अमन नूं पहलां समझा के गए सी पर अमन ते कोई फर्क नहीं सी पिया। हुण उन्हां अमन नूं चुक हस्पताल भर्ती करवा दिता नशा छुड़ाउण नूं ते उहदे ते पूरी निगाह रखदे सी कि किसे नूं मिले ना। उन्हां अमन दा फोन भी अपने कोल रख लिया सी ते अमन दी बदली भी अपने शहर करवा ली सी कि उह निम्मो नूं मिल ना सके। निम्मो ते सुरिंदर दा तलाक हो गया ते निम्मो ने हरजीत नाल विआह करवा लिया। निम्मो दे सब रिश्तेदार निम्मो दी इहो करतूत तों बहुत गुस्से विच सन। निम्मो दे पेके ते भैण ने ते निम्मो नूं पहलां ही आख दित्ता सी कि साडा तेरे नाल कोई रिश्ता नहीं। उह सुरिंदर ते नूर नाल मिलदे वरतदे सन। नूर छुट्टियां विच अपने नानके मासी दे जा अपने पिंड ताई कोल जा आउंदी सी। सब उस नूं बहुत प्यार करदे सन। एक बार नूर नानके पिंड गई हुई सी ते उहदी मामी ने कहा, नूर पुत जरा हट्टी तो बिस्कुट फड़ लिया। हट्टी बिल्कुल नेड़े ही सी उन्हां दे घर तों। जदों उह बिस्कुट लै के वापस आउण लगी ते देखिया कि हट्टी वाली आंटी ने उहनूं 10 दा नोट फटिया वापस कीता ते उह वापस चले गई कि नोट बदला के लिआउंदी आ। जदों हट्टी कोल पहुंची ते हट्टी वाली आंटी किसे औरत नाल गल कर रही सी, इहो निम्मो दी कुड़ी आ, देख कुड़े निम्मो अपने घर टिकी ही नहीं, दूसरी औरत बथेरे आशिक रखे होए आ उहने। मैं ते सुनिया कि हुण किसे आदमी नाल विआह करवा लिया, परौणे अपने नूं तलाक दे दित्ता, कुड़ी भी मां वर्गी ही निकलनी आ देखी। हट्टी वाली, हाँ ओ ते है। नूर नूं बाहर खड़ी नूं इहो सब कुछ सुण रोणा आ गया पर फिर उहने अपने आप ते काबू कीता ते हट्टी वाली ते उस जनानी नूं आखन लगी, तुसी मेरे विच की बुरा देखिया जां सुणिया, मैनूं पहलां इहो दसो। हट्टी वाली, नहीं पुत असीं ते निम्मो दी गल करदे सी कि उहनूं इहो विआह नहीं करना चाहीदा सी। नूर, एवें बिना सोचे समझे किसे दे बारे विच कुछ नहीं आखणा चाहीदा, आह 10 दा नोट बदल के दिओ। नूर नूं घर आई नूं देख दीपो आखदी, की गल है नूर पुत, इन्ना गुस्से विच क्यों आ तूं? नूर, मामी इहो लोकी बेवजह ही गल्लां करदे आ कि इहो जरूरी आ, जेकर किसे दी मां चंगी ना होवे ते धी वी उदां दी ही होवेगी। दीपो, पुत परवाह नहीं करी दी इहो जिहियां दी, जदों तूं पढ़ लिख के कुछ बन गई ते आपे इदां दियां ने चुप हो जाणा। नूर पढ़न विच होशियार सी ते इंजीनियरिंग करदी सी। निम्मो अपने नवें घर वाले हरजीत नाल कुल्लू घुम्मण गई होई सी। हरजीत निम्मो नूं महंगे महंगे तोहफे लै के दिंदा। निम्मो सोचदी कि जिंदगी जिउण दा असल मजा ते हुण आया, इन्ना खुल्ला पैसा हरजीत कोल। हरजीत दो महीने
महीनों तो इत्थे ही सी। निम्मो नूं काली सी कि इहो कनेडा जावे ते जा के जल्दी नाल मेरे कागज भर देवे ते मैं भी पहुँच जावां उत्थे। हरजीत दे दो मुंडे कनेडा विच रहिंदे सी। ओह अपने बाप दे निम्मो नाल विआह तो बिल्कुल भी खुश नहीं सी। उन्हां नूं डर सी कि पंजाब वाली जमीन ते कोठी किते निम्मो ही ना सांभ लवे। वह दोनों सोचन लगे कि साड़ी जद्दी जमीन ते हक साडा विच कोई तीजा आ जावे ते साडे कोलों बर्दाश्त नहीं होना। वड्डे मुंडे ने अपने बापू हरजीत नूं फोन कीता कि बापू प्रॉपर्टी साडे नाम करवा दे। पर हरजीत अग्गों पुट्ठा ही बोलिया, मेरी मर्जी आ, जिन्हों मर्जी देवां। निम्मो इहो सुन बहुत खुश होई कि इन्नी वड्डी कोठी दी मालकण बन जाऊंगी मैं ते नाल जेकर जमीन भी मिल जावे फिर ते मजा ही आ जावे। हरजीत दे मुंडिया सलाह कीती कि इहो इदां नहीं मन्नण वाला, दूजा ही तरीका अपनाउणा पैणा। निम्मो दे दफ्तर तो फोन आउंदा रहिंदा सी कि तुसीं किन्नी देर तो अपनी ड्यूटी तो गैर हाजिर हो, असीं उच्च अधिकारियों नूं इस दी इतलाह भेज दित्ती है। निम्मो आखदी, मैं की करनी इहो नौकरी, मेरा अस्तीफा ही समझो, मैं लिखती तौर पर अस्तीफा भेज दिंदी हाँ, हुण मैनू वार वार फोन ना करना। सामने तो फोन करन वाला आखदा, मैडम एक बार सोच लो, किते बाद विच पछताउणा ना पवे तुहानू। निम्मो, मैनू की पछताउणा पैणा भला, मैं ते कनेडा जाण दी तैयारी विच आ। निम्मो ने नौकरी छड्ड दित्ती सी। हरजीत दे मुंडिया दे उन्हां दे पिंडा नेड़े दे पिंदा ते काला नाम दे दो गुंडिया नाल संबंध सन। उन्हां ने कनेडा तो ही पिंदे ते काले नाल गलबात कर ली कि उन्हां दे बाप हरजीत ते उहदे नाल रहिंदी औरत निम्मो नूं डराउणा धमकाउणा। पिंदा, सिर्फ डराउणा ही आ जां फिर बापू नूं गड्डी चढ़ाउणा? हरजीत दा मुंडा आखदा, पिंदे पहलां डरा धमका के देख लैंदे आ, बापू आ साडा माड़ा काम करन नूं वी मन जिहा नहीं मनदा। पिंदा, इहो ते बहुत सौखा काम आ, मैं हुणे जा के डरा आउंदा बापू तुहाडे नूं, पर भाजी जेकर पैसिआं दी गल्लबात पहलां हो जांदी। हरजीत दा मुंडा आखदा कि बेफिकर रह, तू एक बार जमीन जायदाद साडे नाम हो जावे तैनू तेरा इनाम मिल जाऊगा। पिंदा ते काला अपने गुंडे लैके हरजीत दी कोठी पहुँच गए। उदों निम्मो घर विच नहीं सी, ओह अपने दफ्तर अपनी नौकरी छड्डन ते बकाए दे पैसे लैन लई फाइल जमा कराउण लई गई होई सी। जदों हरजीत ने मूँह बन्ने गुंडियां नूं अपने वल आउंदे देखिया ते ओह डर गया, उहनूं डर दे मारे दिल दा दौरा पै गया। काला आखदा, ओए पिंदे, आ बुढ़ा ते पहलां ही डिग गया सानूं देख के। पिंदे ने कोल जा के देखिया ते आखदा, मैनूं तां लगदा इहो मुक गया, चलो इत्थों निकलो। हरजीत दे वड्डे मुंडे दा फोन आया पिंदे नूं ते ओह पुछदा, किद्दां उहनां नूं डराया धमकाया? पिंदा, बहुत डर गए ओह ते। हरजीत दा मुंडा आखदा, फिर ते बहुत वधिया, एक वार फिर जा आयो ते नाल इहो वी आख कि इहो औरत दा पिछा छड़ दे, नहीं ते इदा ही परेशान करांगे। पिंदा, भाजी ओ औरत ते घर नहीं सी, इकला तुहाडा बाप ही सी ते ओ बहुत ही डर गया ते डर दे मारे ही मर गया ओ ते। हरजीत दा मुंडा, इहो ते बहुत वधिया होया फिर। पिंदे, असी तीन दिनां तक इंडिया आ रहे हां, तैनू मूँह मंगिया इनाम मिलेगा। पिंदा फोन रख आखदा, काले एहो ते समझो लाटरी ही लग गई बैठे बिठाए। हरजीत दे मुंडे सोचन लगे कि हुण असी ते किसे नूं दस नहीं सकदे कि बापू मर गया, नहीं ते सब आखणगे तुहानू किद्दां पता लगा, कोई स्कीम लगाउंदे आ। ओह अपने मामे दी कुड़ी बलबीरो नूं फोन करदे ते आखदे कि भैण तू गेड़ा मार आया कर बापू वल। बलबीरो, भरावा फुफड़ ने जिहड़ी जनानी नाल विआह करवाया पूरी चुड़ेल आ, ओह ते सीधे मूँह गल नहीं करदी, बहुत तेज औरत आ। मैं ही सुदैन निकली जिहड़ा उहनूं ब्यूटी पार्लर विच फुफड़ दा फोन नंबर दे बैठी। हरजीत दा मुंडा, तू भैण इह की कीता, मैनूं तां किसे ने दस्सिया ही नहीं कि ओह औरत दी निगाह जमीन जायदाद ते आ, तू ही साडी रिश्तेदार पंजाब आ, तू ही निगाह रखिया कर उहनां ते, तू जीजे नूं नाल लै के जाई, ओह पुलिस विच आ, रोब भी पैंदा। बलबीरो, चल मैं जा आउंदी आ, अज तुहाडा जीजा घरे ही आ, उहनूं नाल लै जांदी आ। फोन रख बलबीरो, अपने घर वाले नूं आखदी कि चलो अज फुफड़ वल जा आउंदे आ।
बलबीरो दा घर वाला आखदा उत्थे तू अपनी नवी भूआ नूं शगन पाउण जाणा भला। बलबीरो मेरे भरा इन्ना करदे आ मेरे नाल, मैं उन्हां दा कहा नहीं मोड़ना। बलबीरो दा घर वाला आखदा चल चले जांदे आ, असीं किहड़ा तेरा कहा मोड़ सकदे आ। उधर निम्मो जदों घर आउंदी ते देखदी कि हरजीत थल्ले डिग्गिया पिया सी, उह देखदी ते नीलम नूं फोन लगाउंदी कि जल्दी आ जा तूं। नीलम भी आ के देखदी ते आखदी निम्मो तूं ते रह गई इधर ही, लगदा बाहर जाना तेरी किस्मत विच ही नहीं, एहो ते मर गया। निम्मो रोन लग पई ते आखदी हाए मेरे बाहर जान तो बाद मर जांदा ते चंगा हुंदा। नीलम निम्मो होण भी बथेरा फायदा, इहदी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा तूं, तुसीं अपना विआह रजिस्टर ते करवा लिया सी ना। निम्मो असी ते घूमण फिरण ही जांदे रहे, विआह ते रजिस्टर ही नहीं होया। नीलम फिट्टे मूँह, जिहड़ा काम जरूरी सी ओह नहीं कीता पहला, चल विआह दीआं फोटोआं ते हैगीआं ही हन। निम्मो हाँ ओह ते हन। इन्ने नूं बलबीरो ते उहदा घर वाला आ पहुंचे, आ के देखदे कि हरजीत मुक चुका है ते बलबीरो रोंदी होई आखदी नी मेरा फुफड़ मार दिता तूं ते। निम्मो मैं नहीं कुछ भी कीता इहनूं, मैं ते घर भी नहीं सी, मेरे आउंदी नूं इहो मुक चुका सी, इहनूं ते कोई दौरा पिया लगदा। बलबीरो अपने घर वाले नूं आखदी कि तुसीं पुलिस विच हो, बनाओ इहनां दोनां ते केस। नीलम ते डर गई ते आखदी मैं ते चलदी हाँ। बलबीरो आखदी कि मैं करदी इहदे मुंडिआं नूं फोन ते दसदी आ इत्थे आ के करदे तुहाडे ते परचा, जेकर बचना आ तां चले जा इत्थों, मुड़ अपनी शकल ना दिखाई सानू। निम्मो इदां किदां चले जावां, हरजीत नाल विआह होया मेरा, इहो कोठी मेरी आ हुण, मैं ते इत्थे ही रहूंगी। बलबीरो ने हरजीत दे मुंडिआं नूं फोन लगाया ते रोंदी होई आखदी कि भरावो फुफड़ ते मुक गया, ओनू ते एहो चुड़ेल जनानी ने मार दिता। ओ दोनों आखदे असी आ रहे हैं भैन, बलबीरो आ जाओ भरावो ते एह औरत नाल आप ही नजिठो आ के। हरजीत दे मुंडे कनेडा तो आ गए सी, निम्मो भी कोठी विच ही अड़ी होई सी। मुंडिया दे आउण तों ही हरजीत दा संस्कार कीता गया, हरजीत दे पिंडों भी लोकी आए सी, सब निम्मो बारे ही गलबात कर रहे सी। पिंड दा सरपंच भी आया सी, हरजीत दे मुंडिया नूं आखदा कि आ तुहाडा बाप की बुढ़े बारे नवा ही पंगा पा गया विआह करवा के तुहाडे लई। हरजीत दे मुंडे आखदे तुहानू ते पता ही आ बाप साडे नूं भैड़ी आदत सी, शुरू तो ही जनानियां पिछे ही तुरिया फिरदा सी, मां साडी नूं केड़ा पुछदा सी। साडी मां ने बथेरे दुख देखे, उहदे जाण दी देर सी कि इत्थे विआह करवाउण आ गया, इहनूं बथेरा समझाया कि पोते पोतियां वाला शर्म कर, पर नहीं मन्निया। चलो सरपंच साहब हुण तुसीं ही जमीन जायदाद दे काम ते कागज बनाउण विच मदद करनी आ साडी। सरपंच तुसीं जिद्दां कहोगे मैं करन नूं तैयार हाँ। हरजीत दे मुंडे बहुत पहुँच वाले सी, पैसे दे जोर ते ही उहनां ने हरजीत दे भोग तों थोड़े दिनां बाद ही सब प्रॉपर्टी अपने नाम करवा ली। निम्मो नूं कहा कि दो दिन विच कोठी छड्ड चली जावे, इत्थों कुछ नहीं मिलना हुण तैनूं। दो दिन बाद उन्हां अपने जीजे बलबीरो दे घर वाले नूं आ के लेडीज़ पुलिस बुलाई ते निम्मो नूं कोठी विच्चों जाण नूं कहा। निम्मो आखदी मेरा विआह होया है हरजीत नाल, मैं नहीं जांदी किते भी, मेरे कोल विआह दे फोटो भी आ। बलबीरो दे घर वाला आखदा कि इहो ते धंधा करदी आ विआह करवा के लोकां दी जमीन जायदाद हड़प्पण दा, पता नहीं किन्ने को लोकां नूं लुट्टिया होना तूं, आ फोटो किसे काम दे नहीं आ, इत्थों तुरदी बण नहीं ते थाने लै चलदे आ। निम्मो नूं होर ते कुछ नहीं मिलिया, जिहड़े हरजीत ने सोने दे ते डायमंड दे गहने तोहफे विच दित्ते सी ओह अपने बैग विच पा के लै आई। निम्मो नीलम दे घर नूं आ रही सी ते सामने तो नूर अपने कालज तों आई सी, ओह रक्षे तों उतरी। निम्मो ने नूर नूं आवाज़ लगाई, नूर पुत, पर नूर ने दे वल कोई ध्यान नहीं दिता ते अंदर चले गई। निम्मो नीलम नूं आखदी कि हुण मैं कित्थे जावां, मैं ते नौकरी भी छड्ड दित्ती आ। नीलम ने निम्मो नूं दो गलियां छड्ड के अपनी सहेली पूजा दी कोठी विच किराए ते कमरा लै दिता। पूजा दा घर वाला बिजनेस करदा सी ते चंगा पैसा सी उहदे कोल, पर उहदा मुंडा सुनील वेलड़ सी, ना ते कोई काम करदा ते ना ही पढ़िया सी बहुता। सुनील भी बाहर जाण दे सुपने देख रहा सी, दो बार उहदे बाप ने उहदा कनेडा जाण दा काम बनाया पर काम सिरे ना चढ़िया।
एक दिन शाम नू नीलम पूजा ते निम्मो इकट्ठियां बैठिया हुई सन। नीलम पूजा नू आखदी आ निम्मो दी कुड़ी बहुत हुशियार आ, एहो आइलट्स से ओह झट कर जावे। पूजा सच्ची फिर ते ओदा बाहर दा काम झट बन जाना। निम्मो ओ ते है मेरी धी पढ़न हुशियार आ। नीलम निम्मो अजकल लोकी सौदे वाले विआह बहुत करदे आ। निम्मो ओ किवें? नीलम जदों कुड़ी ने आइलट्स कीती होवे ते जिहड़ा मुंडा नाल नकली विआह करवा के लंघना, पैसे ओदे घर दे ही लाउंदे आ सारे, भाव विआह वाला सौदा करके बिना एक रुपया खर्चे बाहर जा सकदे आ। पूजा असी ते अपने सुनील लई इदां दी कुड़ी लभदे आ जिहड़ी उहदे नाल विआह करवा के उहनूं बाहर लै जावे। नीलम निम्मो दी धी आ नूर, निम्मो नूं पुछ लवो। पूजा अच्छा, असी ते कुड़ी दे माँ प्यो नूं वी चंगे पैसे देण नूं तैयार हाँ। पैसों की गल सुन निम्मो आखदी कि नीलम बाहर आ के मेरी गल सुन पहला। निम्मो नीलम नू आखदी कि नूर ते मैनू देख के भी राजी नहीं, ओ मेरी गल किवें मनूगी। नीलम क्यों नहीं मनेगी, तू माँ ओदी जाके मगरमच्छ वाले हंजू सुट ते आख मैनू माफ कर दे पुत, उन्हें मन जाना। देख निम्मो तेरा ही फायदा आ इहदे विच, तू भी कुड़ी दे पिछे बाहर चले जावेंगी बिना कोई पैसा खर्चे। निम्मो आखदी कोई ना मैं सोचदी हाँ। निम्मो इन्ना आख अपने किराए ते लए कमरे वेच चली गई ते नीलम पूजा नू आखदी के गल बन जानी आ, मेरा हिस्सा तैयार रखी। इस कहानी दा अगला भाग तुहाडे लई कल नू पेश कीता जावेगा। कृपा करके साडे चैनल नू सबसक्राइब जरूर कर लवो अते वीडियो नू लाइक अते शेयर कर दवो अते एक वधिया जिहा कमेंट करके जरूर दसो ये कहानी तुहानू किस तरह दी लगी। तुहाडा कीमती समा देण लई बहुत बहुत धन्नवाद।